हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल टेक माइंड में। दोस्तों आज की वीडियो जो आपने टाइटल देख के समझ ही लिया होगा दोस्तों। तो आज की वीडियो है कि अपना जो है कॉमेडी वीडियो साउंड या एनिमल साउंड या कोई भी जो अपनी कॉमेडी वीडियो बनाते हैं या एंटरटेनमेंट के लिए कोई भी या किसी भी चीज़ पर्पज़ के लिए वीडियो बनाते हैं, तो आप किस तरह से जो है इसमें साउंड इफेक्ट डाल सकते हैं। तो दोस्तों साउंड इफेक्ट बहुत ही अच्छे वाले मैं आपको बताने वाला हूँ। तो दोस्तों पहले वीडियो पूरी देख लीजिए, क्योंकि मैंने वैसे तो डिस्क्रिप्शन में भी इसका लिंक डाल दिया है, लेकिन किस तरह से यूज़ करना है और किस तरह डाउनलोड करना है ये आपको वीडियो देखने के बाद ही पता चलेगा। तो मैं ज़्यादा देर नहीं करूँगा और जल्दी से आपको बता दूंगा। तो उसके बाद दोस्तों जैसे मैं बताऊंगा आपको उसी तरह से लिंक पे क्लिक करके सीधा वहाँ पे पहुँच जाओगे। बड़ी आसानी से आप जो है वीडियो जो है साउंड इफेक्ट वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं और कभी भी कॉपीराइट आपको नहीं आएगा। तो चलिए दोस्तों वीडियो देना करता हूँ, वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लिए दोस्तों, वीडियो कर दिया लाइक, और चलिए आज की वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले दोस्तों मैं अपना जो है मोबाइल में आपको दिखा दूँ दोस्तों। अपना सबसे पहले मैं मोबाइल चालू कर लेता हूँ, उसका डिस्प्ले मैं आपको दिखाता हूँ दोस्तों, और किस तरह से करना है ये मैं आपको बताने वाला हूँ। तो चलिए देखिए दोस्तों, मैंने यहाँ पर ये जो है चालू कर लिया दोस्तों। तो आपका जौन सा ही मोबाइल होगा, आप जो है ब्राउज़र में कोई सा भी चलाते हो तो दोस्तों वहाँ पर आपको क्लिक कर देना ब्राउज़र में। जैसे मैंने इसको जो है क्लिक कर दिया है यहाँ पर। इसको क्लिक करने के बाद दोस्तों जो मैंने आपको लिंक दिया है, जब आप उस पर क्लिक करोगे तो दोस्तों वो आपको सिंपली जो है यहाँ पर ले आएगा। यहाँ पर ले आएगा दोस्तों। तो यहाँ पर लाने के बाद आप जो है यहाँ से साउंड आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं। तो जैसे आपको जो लिंक मैंने आपको दिया है, जैसे उसको क्लिक करेंगे आपको यहाँ ले आएगा। तो चलिए पहले एक दो साउंड आपको सुना देता हूँ, उसके बाद जो आपको पूरा जो है प्रोसेस डाउनलोडिंग का बता दूंगा। तो दोस्तों ये इस तरह का था कुछ, क्योंकि नेट स्लो चल रहा है तो इसलिए जो है बहुत देर में जाकर इसने जो है आवाज़ निकाली। दोस्तों एक बार आप डाउनलोड कर लेंगे तो आप इसको कभी भी सुन सकते हैं। तो चलिए मैं देखिए क्लैपिंग इफेक्ट का डाल देता हूँ, एक बार सुन लेते हैं थोड़ा सा। तो ये देखिए इस तरह से और भी जो है यहाँ पर बहुत सारे जो साउंड इफेक्ट आपको यहाँ पर मिल जाएंगे। और कुछ डेमो के लिए मैं अपनी वीडियो में भी इसको एडिट कर रहा हूँ, आपको सुनाई दे रहा है। तो ये सारे इसका साउंड जो है इसमें यहाँ पर मौजूद है दोस्तों। 50-50 प्लस जो यहाँ पर फनी साउंड जो है, प्लस जो यहाँ पर फनी साउंड जो है वो मौजूद है। बिल्कुल जो है आप इसको आसानी से जो यहाँ पर कर सकते हैं। तो दोस्तों आप इसको डाउनलोड करने के लिए करना क्या होगा, चलिए मैं आपको बता देता हूँ। तो जिस तरह से हम जो है यहाँ पर जैसे आप क्लिक करके यहाँ पर आ जाएंगे, तो आपको जोन सा भी दोस्तों यहाँ पर करना होगा। तो जोन सा भी आपको करना होगा, चलिए मैं कोई सा करके दिखा देता हूँ आपको। दोस्तों जैसे हमने इसको इसको जो है क्लिक किया है, तो इसके ऊपर क्लिक करने के बाद दोस्तों सिंपली जो है इसका इंटरफेस कुछ तरह से खुल गया है और ये यहाँ पर बजने लगा दोस्तों। जिस तरह से बजने के बाद अब ये ऊपर जो डाउनलोडिंग का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, इसको यहाँ पर जैसे आप क्लिक करेंगे तो नीचे जो है आपका वो चालू हो जाएगी। देखिए डाउनलोडिंग चालू हो चुकी है फाइल। MP अभी ओपन मांग रहे हैं दोस्तों। जैसे ही हम इसको ओपन करेंगे, यानी कि डाउनलोड तो हो चुका है, अभी हमें सीधा जो है सुना देगा। ये देखिए बिल्कुल सीधा इसने जो हमें सुना दिया है। ये देखिए दोस्तों, तो ये डाउनलोड हो गया सीधा जो आपके काइन मास्टर में वहाँ पर पहुँच जाएगा MP3 में। और वहाँ से जब आपको इसको जो एडिट करेंगे वीडियो को, तो वहाँ से आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं दोस्तों, और अपनी वीडियो में जो है यूज़ कर सकते हैं। तो आई होप कि दोस्तों वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। मिलूंगा आपको अगली वीडियो में, तब तक के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग। देखते रहिए टेक माइंड चैनल।